started, he started recording. Then please mute all. So a very good morning to one and all connected here. I, Abhishek Sharma, on behalf of Chaudhary Charan Singh National Institute of Agriculture Marketing, Jaipur, welcomes you all to the webinar series of startups incubated by NIAM Agribusiness Incubator, NABI. First of all, I request all the non-speakers to keep their mic on mute. Let the speaker complete the session and you will have a separate question and answer round at last. CCS NIAM Jaipur is a premier institute established by Government of India to cater various agriculture related aspects such as training, research, consultancy and education in agriculture marketing. To fulfill this mandate, CCS NIAM Center for Innovation, Entrepreneurship and Skill Development has been established. The center aims at promoting the concept of innovation in agriculture marketing. For this purpose, NIAM Agribusiness Incubator has been established, whose main purpose is to strengthen the new and existing agribusiness startups through its two programs, namely Agripreneurship Orientation Program and Startup Agribusiness Incubation Program. Till now, CCS NIAM has incubated 59 startups through its two programs. Moving further, I would like to introduce today's speaker, Mr. Parikshit Sai, who is taking session on the family farmer concept today. So Parikshit has been incubated in the NIAM Agribusiness Incubator in the cohort 1. Parikshit is the founder of Pranam Kisan. Pranam Kisan is a Gurgaon-based startup providing access to farm fresh vegetables to more than 50 consumers in Gurgaon. He belongs to a farmer family and have 15 years farming experience. He has started his first project in irrigation automation system for Rajasthan government in 2006 and second project with a smart card operated dairy farming system for Haryana government, which was well appreciated. These projects have given him the huge exposure of technology and opportunity for new business in farming sector to him. He worked with many progressive and innovative farmers where he gained practical experience with ethical understanding of agribusiness. While working with many passionate agripreneurs, he realizes that every stakeholder needs to contribute and work together for the development of the farmer in rural India. While working in different rural areas in Haryana, Punjab and Rajasthan, he started a sustainable agriculture project startup named Pranam Kisan based on the soil to cell methodology. He also achieved his first milestone when he joined hands with a few marginal farmers in the state of Haryana and connect them directly with consumers and provided them with all field assistance support for better yield of its farm produce. Besides supporting farmers, he is also serving more than 50 consumers in nearby Gurgaon from his own farm at Bisar village in Gurgaon. Now I would like to invite Mr. Parikshit to take up the proceedings further. Hello everyone. Sabse pehle main NIAM Institute ka aur NABI puri team ka bahut dhanyawad karta hu jinke karan mujhe एग्रीकल्चर में और बिजनेस की बहुत ही बारीक समझने को मिली. उनके इंक्यूबेशन प्रोग्राम के थ्रू मुझे बहुत ही ज्यादा एक्सप्लोर हुआ मेरा नॉलेज और आज मैं आपको अपने प्रोजेक्ट प्रणाम किसान के बारे में थोड़ा बताऊंगा. नाम से थोड़ा सा जैसे जाहिर है कि ये सारा डेडिकेटेड है फार्मर्स के लिए और फार्मर्स के लिए अगर मैं बात करूं तो इस नाम से काफी लोगों ने मुझसे पूछा कि क्या ये आप एनजीओ चला रहे हैं या ये नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, क्योंकि नाम से ये इंडिकेट होता है कि ये बिजनेस नहीं हो रहा है इसमें. तो मैं आपको बता दूं कि मैं कोई एनजीओ नहीं चला रहा हूं, ये एनजीओ नहीं है और ये एक मगर हम प्योर बिजनेस कर रहे हैं मगर पॉजिटिव सोशल इम्पैक्ट के साथ. और एग्रीकल्चर की अगर बात करें तो एग्रीकल्चर कम्युनिटी की अगर बात करें, फार्मिंग कम्युनिटी की अगर बात करें, तो हम इसमें एक पॉइंट को उठा के किसी भी एक प्रॉब्लम को पिक करके हम पूरी एग्रीकल्चर सिस्टम को सस्टेनेबिलिटी की तरफ नहीं लेके जा सकते. ये एक डिफरेंट कैटेगरी है जिसको हमें ग्राउंड से लेके उसके एंड यूजर तक का पूरा, जब तक हम सप्लाई चेन को ऑर्गेनाइज नहीं कर देंगे तब तक इसमें सस्टेनेबिलिटी पॉसिबल नहीं है. और इसी सोच को मद्देनजर रखते हुए हमने अपना जो बिजनेस मॉडल है उसको फोकस किया फार्मर के बिहेवियर के ऊपर रूरल इंडिया में, उनको ताकि हम उनको ऑफर कर पाए एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज, कुछ इंस्टीट्यूशनल फील्ड असिस्टेंस जो कि उनके लिए सबसे मुश्किल चीजें जो रूरल एरिया तक नहीं पहुंच पाती है. तो हमने इंट्रोड्यूस किया एक कम्युनिटी सपोर्टेड एग्रीकल्चर थीम के ऊपर, कम्युनिटी फार्म्स.
जिसको हम कह सकते हैं कि आप हमें कह सकते हो कि हम अब आपके फैमिली फार्मर्स हैं। कम्युनिटी फार्म्स का कंसेप्ट जो है वो फार्मर्स के कुछ प्रॉब्लम्स को ध्यान में रखते हुए हम ये इस कंसेप्ट के ऊपर आए और इसको हमने आगे प्रमोट करना शुरू किया। पहले मैं आपको थोड़ी सी वो प्रॉब्लम्स बताऊंगा फार्मर्स की। परीक्षित, यू आर नॉट विजिबल, प्लीज पुट ऑन योर वीडियो। ओके, मैं आपको अभी सबसे पहले कुछ फार्मर्स की वो प्रॉब्लम्स के बारे में बताऊंगा जिनको हमने आइडेंटिफाई किया और जिनको सॉल्व करना सबसे पहली जरूरत थी। इस पीपीटी के थ्रू सबसे पहले फार्मिंग कम्युनिटी की प्रॉब्लम आती है वो है स्मॉल लैंड होल्डिंग्स। हमारे देश में 80% से ज्यादा जो फार्मर्स है वो मार्जिनल और स्मॉल लैंड होल्डिंग वाले फार्मर्स है। और स्मॉल लैंड होल्डिंग का मतलब हो गया कि ऑलमोस्ट एक हेक्टेयर और डेढ़ हेक्टेयर के आसपास के, तो 2 से 2.5 एकड़ की लैंड एक फार्मर के पास हो उसको स्मॉल और मार्जिनल फार्मर बोला जाता है। तो यहाँ पे और जो फार्मिंग क्राइसिस और एग्रीकल्चर क्राइसिस आता है वो बड़ी लैंड होल्डिंग्स वालों के लिए या फिर जिनके पास अच्छी खासी जमीनें हैं उनके लिए नहीं आता है, क्योंकि वो सर्वाइव करने की कैपेसिटी में होते हैं। फार्मिंग क्राइसिस आता है स्मॉल लैंड होल्डिंग वालों के लिए। तो हमने सबसे पहले इन्हीं को फोकस में रखते हुए, इन्हीं के ऊपर इनको अपने साथ इसी प्रॉब्लम को सोल्व करते हुए हमने इसको आइडेंटिफाई किया। फिर उन फार्मिंग की दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि उनको एक डेडिकेटेड एक्सपर्ट असिस्टेंस फार्म लेवल पे नहीं मिलती है। अब इसमें मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूं, क्योंकि जैसे ही मैं ये बात बोलता हूं, कहते हैं कि गवर्नमेंट काफी काम कर रही है, काफी एनजीओ काम कर रहे हैं, तो आप ये कैसे कह सकते हो कि लैक है? नहीं, ये लैक है, मैंने ये नहीं कहा कि ये बिल्कुल नहीं है। ये लैक इसलिए है क्योंकि एनजीओज और इवन गवर्नमेंट के जो कृषि विकास केंद्र हैं वो हर डिस्ट्रिक्ट और तहसील लेवल पे गवर्नमेंट ने खोले हुए हैं और वहां पे साइंटिस्ट हैं, जो भी गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं वो भी अच्छा काम भी कर रहे हैं, मगर वो एक ऑफिस की तरह या फिर एक इंस्टीट्यूशन की तरह उस वर्क को अंजाम कर रहे हैं, जबकि फार्मर जो मार्जिनल फार्मर है उसको फील्ड से बाहर नहीं जा सकता है, वो अफोर्ड नहीं करता है जाना, क्योंकि उसी को खुद को सारा दिन फील्ड में काम करना होता है। मैं खुद फार्मिंग करता हूँ, अगर मैं बात करूँ अपने आप की, तो मेरा आधे से ज्यादा दिन फार्म में जाता है। हालांकि हमारे पास टीम है करने के लिए, फार्मिंग वर्कर्स हैं, सब है, मगर फिर भी हम एक एक पौधे का, एक एक प्लांट का, सबका ध्यान रखना होता है, पूरे फार्म की क्लाइमेटिक कंडीशन कैसी है, कैसा और किस चीज की जरूरत, कब कौन सी न्यूट्रिशन कब देना पड़ेगा, किसकी पानी की कमी है नहीं है, बहुत चीजें होती है फार्मिंग में। तो फार्मिंग को आप 10-to-5 जॉब नहीं है, ये 24/7 जॉब है। तो इसमें जब तक उनको फार्मिंग जो एक्सपर्ट असिस्टेंस है वो ग्राउंड लेवल पे नहीं मिलेगी कि उनके पास डेडिकेटेड फार्मिंग असिस्टेंस आए। एक असिस्टेंट आज आया है, एक कल कोई दूसरा आया है, तो उसको पता नहीं है पहले क्या हुआ। तो डेडिकेटेड का मतलब कि उसको स्टार्ट से लेके एंड तक, तभी हमारा प्रोग्राम है सोइल टू सेल। तो जब सॉइल प्रिपरेशन होती है, स्टार्ट होता है, तब से लेके उसमें सीड इम्प्लांट करने से लेके उसकी प्री हार्वेस्टिंग, पोस्ट हार्वेस्टिंग, उसकी स्टोरेज, उसकी प्रोसेसिंग और एंड में मार्केट लिंकेज तक, जब तक वो सारा का सारा प्रोडक्ट मार्केट में पहुंच के बिक नहीं जाता है, तब तक की सारी असिस्टेंस डेडिकेटेड होनी चाहिए। तीसरी प्रॉब्लम है कि उनको राइट इन्फॉर्मेशन राइट टाइम पे करंट और फ्यूचर फार्मिंग के बारे में नहीं मिलती है। आज हमने कौन सी क्रॉप लगाई, कल कौन सी लगानी चाहिए, ये इन्फॉर्मेशन गूगल पे तो अवेलेबल है और टाइम टू टाइम कुछ लोग बता भी दिया जाता है, गवर्नमेंट के थ्रू भी बता दिया जाता है, मगर ये डेली की इन्फॉर्मेशन है जो अपडेटेड फार्म पे चाहिए। फॉर एग्जांपल, आपको छोटा सा एग्जांपल दूंगा इसके लिए, जैसे कि मेरे पड़ोसी ने टमाटर लगाया और मैं एक नॉर्मल फार्मर हूं, मुझे इन्फॉर्मेशन नहीं है कि आगे आने वाली मार्केट में फील्ड में क्या है, तो मैं उसका देख के ही अगर मैंने भी टमाटर लगा लिया, अगर एक दूसरे को देख देख के हमने विदाउट इन्फॉर्मेशन, विदाउट मार्केट नॉलेज अगर हमने वो किया, तो क्या होगा कि जो प्रोडक्शन है वो सरप्लस हो जाएगी। जब मार्केट में हम वो टमाटर लेके जाएंगे तो वो 50 पैसे, 1 रुपए, 2 रुपए केजी में बिकेगा और हमें सड़कों पे फेंक के आना पड़ेगा। और अगर यही राइट टाइम पे करंट और फ्यूचर फार्मिंग की इन्फॉर्मेशन मेरे पास अवेलेबल हो, जब मुझे सोइंग करनी है उस टाइम पे मेरे पास डेडिकेटेड असिस्टेंस हो, उस के साथ वो नॉलेज हो, मैं जब वो नॉलेज, एक फार्मर जब उस नॉलेज के हिसाब से अपनी सोइंग करेगा, तो उसको पता होगा कि करंटली इस चीज की और फ्यूचर में इन प्रोडक्ट्स की डिमांड है, इस टाइम पे इतनी सोइंग इस एरिया में इतनी हो चुकी है, उस सोइंग के हिसाब से अगर मैंने किया तो ये बहुत ज्यादा की जा रही है, जो कम करी जा रही है, फिर उसको असिस्टेंस देने वाले जब डेडिकेटेड असिस्टेंस होगी तो वो उसको बताएगा कि नहीं, आपने ये 4 चीजें डिसाइड करी, मगर इनमें से बेस्ट चीज ये है, आप ये लगाइए,
तो उस एनालिसिस के साथ जब फार्मिंग करी जाएगी तो ऑब्वियसली वो प्रॉफिटेबल होगी, और हम इसको कर चुके हैं। हम ये सिर्फ अंदाजे नहीं लगा रहे, हम इस चीज को करके हमने इसको सक्सेसफुली इम्प्लीमेंट भी किया है। फिर आता है नेक्स्ट स्टेज, आती है क्वालिटी इनपुट्स की और मशीनरी की। मार्जिनल फार्मर्स को मार्केट में बहुत सी कंपनियां, बहुत से इंस्टीट्यूशंस अच्छे अच्छे क्वालिटी के इनपुट्स लेके आते हैं और वो प्रोवाइड करवाते हैं, ठीक है, मगर उनमें से कौन सा सही है, कौन सी किसकी क्वालिटी अच्छी है किसकी नहीं है, ये कौन बताएगा? ये बताने के लिए अगेन हमें डेडिकेटेड असिस्टेंट चाहिए जो उसके ऊपर रेगुलर काम करते हो। फिर हमें राइट इन्फॉर्मेशन के साथ हमें नॉलेज आए कि हमने कौन सी क्रॉप की सोइंग कब करनी है। उसके बाद जब हम इनपुट्स लेने जाएं तो हमें पता हो कि ये इस एरिया के हिसाब से, क्योंकि इनपुट्स अगर सीड्स की भी बात करूं तो इसमें एक स्पेसिफिक चीज है, पूरे इंडिया में अलग अलग क्लाइमेटिक जोन है, अलग अलग सोइल कंडीशंस हैं, अलग अलग हर एरिया के स्टेट के हिसाब से कुछ प्रोडक्ट्स, कुछ सीड्स जो राजस्थान में या फिर हरियाणा में बहुत ही फर्टाइल हो जाएंगे, वो जरूरी नहीं है कि वो उड़ीसा बिहार में जाके फर्टाइल हों वो ही सेम सीड्स, क्योंकि वो उस कंडीशन के हिसाब से डेवलप किए गए हैं। तो हमें ये ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि फार्मर को एक क्वालिटी इनपुट्स मिले, जो सीड्स जिनके रिजल्ट्स हैं वो पूरे रिकॉर्डेड हों, वो ट्रेसेबिलिटी के साथ आए कि हाँ इन सीड्स का ये रिजल्ट आया, इसकी ये प्रोडक्शन रही, इसमें ये पेस्ट का अटैक हुआ या इस तरीके से इसमें ये कमियां रही, उस हिसाब से जो सीड डेवलप किए गए हों एरिया के हिसाब से वो सीड्स हमें अवेलेबल हों। फिर मार्जिनल फार्मर को प्रॉब्लम आती है मशीनरी की, और जबकि जो ठीक ठाक फार्मर मिडिल फार्मर होते हैं या लार्ज फार्मर्स होते हैं उनके पास मशीनरी एक्सेस में होती है, और मशीनरी जो यूज होता है फार्मिंग में वो पूरा साल नहीं रहता, वो सीजन के हिसाब से होता है। आप कह सकते हो कि हर क्वार्टर के अंदर मैक्सिमम 1 वीक और 10 डेज होते हैं जिनमें वो मशीनरी यूज होती है। कुछ मशीनरी साल में 2 ही बार यूज होती है 5 डेज के लिए, तो बाकी दिन जो मशीनरी है, तो हम इस कम्युनिटी फार्मिंग के अंदर जिसके पास मशीनरी है हम उनको एनलिस्ट कर रहे हैं, और जिसके पास नहीं है, जो मार्जिनल फार्मर है, वो अपनी डिमांड, अपनी टाइमिंग, अपना रिक्वायरमेंट के हिसाब से जब अपनी डिमांड रखते हैं हमारे सामने, तो हम उसको नोट डाउन करते हैं। फिर जिसके पास मशीनरी है उनकी मशीनरी को उसमें एंगेज करते हुए उन फार्मर्स को वो प्रोवाइड करवाते हैं। उससे क्या होता है कि जिसके पास मशीन है वो जब तक वो काम नहीं आ रही वो एक लाइबिलिटी है, हम उस लाइबिलिटी को एज एसेट के तौर पे चेंज कर रहे हैं, उसको कन्वर्ट कर रहे हैं जिस जो मशीनरी का ओनर है उसके लिए, और जिसके पास मशीन नहीं है तो उसको इधर उधर भागने की मारा मारी या फिर कर्ज उठा के मशीनरी खरीदने की जरूरत नहीं है, जो थोड़े से काम के लिए उसको चाहिए, जितने दिन के लिए चाहिए उतने दिन के लिए वो उसको एज ए वो आउटसोर्स कर सकता है, हमारे थ्रू हायर करेगा, वो मशीन आएगी उसके फार्म की जो भी जुताई वगैरह है वो सारी करके चली जाएगी, और उसका एक जो भी रीजनेबल प्राइस होगा, क्यों, क्योंकि देयर इज नथिंग फॉर फ्री। हम ये नहीं कहते हैं कि सब कुछ फ्री में दे दो या चैरिटी कर दो, नहीं, मगर एक रीजनेबल प्राइस के ऊपर चीजें अवेलेबल हों। सो उससे जो मार्जिनल फार्मर है उसकी मशीन अवेलेबिलिटी की या फिर उसको उसके ऊपर जो प्रेशर था उसको खरीदने का या फिर महंगे दामों में कहीं से बाहर से लेके आने का या इवन रेंटल भी महंगे दामों में करने का, तो उसको रीजनेबल प्राइस पे वो मशीन अवेलेबल हो गई, तो वो अपनी अपनी ध्यान से अपने तरीके से अपनी फार्मिंग कर सकता है। फिर आता है फाइनेंशियल बैकअप फार्मर्स के लिए, जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है मार्जिनल फार्मर्स के लिए, तो उनको इनपुट्स, मशीन, स्टोरेज, इनके लिए फाइनेंशियल बैकअप नहीं होता है। फाइनेंशियल सपोर्ट का मतलब होता है कुछ लोन्स जो कुछ हजारों में गवर्नमेंट की तरफ से दिए जाते हैं, हालांकि वो एक बार के लिए रिलीफ देते हैं, मगर ये डेली वेजेस के ऊपर काम पैसा चाहिए होता है, कैश पैसा चाहिए होता है, फाइनेंस चाहिए होता है कुछ चीज की, कुछ सीड्स लेने हैं, कुछ किसी डेली वेजेस को लेबर चाहिए, इमरजेंसी में कुछ क्लाइमेटिक कंडीशन ऐसी आ गई तो आपको अपना काम थोड़ा स्पीड अप करना पड़ेगा, आपको बहुत चीजें, कुछ शेड लगाने पड़ेंगे, छोटी छोटी चीजें काफी हो जाती है फार्म्स के ऊपर, कुछ टूल्स चाहिए, कुछ टूल्स ब्रेक हो गया, रिपेयर हो गया, या उसको करवाना है नया, छोटा मोटा टूल नया चाहिए, तो इन सारी चीजों के लिए आपको फाइनेंस चाहिए होता है। और अगेन जब इन सारी चीज, कुछ सीड चाहिए, एक बार सीड ले, फॉर एग्जांपल एक फार्मर सीड लेके आया, उसके पास फाइनेंस, उसने अरेंज किया सीड लेके आया, बारिश हो गई, तो उससे बारिश से क्या होगा कि वो सीड जो है वो जर्मिनेट नहीं होगा, तो उसको अगेन दोबारा सीड चाहिएगा, दोबारा उसकी कल्टिवेशन करना होगा लैंड का, तो अगर वो उस सारी चीज के लिए उसके पास फाइनेंस नहीं होगा तो प्रॉब्लम ये आएगी कि वो चीज को कर नहीं पाएगा, वो कर्जे में दबता जाएगा, और वो बहुत ही यही प्रॉब्लम होती है कि फार्मर प्रेशराइज होता जाता है, वो और गरीब से गरीब होता जाता है। तो एक बेसिक फाइनेंशियल बैकअप हो जिसके लिए उसको सीड चाहिए, तो उसको कमी ना हो सीड की, एटलीस्ट
उसको कुछ फर्टिलाइजर चाहिए तो उसके पास फर्टिलाइजर अवेलेबल हो, एक पॉइंट, एक जगह हो जहां से वो कभी भी कोई भी सीड ले सकता है, एक सीड बैंक की तरह एक फर्टिलाइजर बैंक हो उसके लिए, जो उसको कोई मशीन चाहिए उसने बुक किया तो वो आ गया, उसके कहीं ना कहीं एक इस फाइनेंशियल बैकअप को इसका सॉल्यूशन होना जरूरी है। फिर आता है नो आसपास नियर बाय फार्म के आसपास हम प्रोडक्शन कर लेते हैं, प्रोडक्ट रेडी हो जाता है हार्वेस्ट के लिए, अब उसको लेके जाना पड़ता है मंडी, जो आसपास नियर बाय शहर, जो गांव में तो मंडी होगी नहीं, तो ऑब्वियसली आपको नियर बाय शहर छोटे कस्बे में या जहां भी मंडी होगी वहां तक जाना पड़ेगा। वहां तक जाने के लिए कई बार आपके पास प्रोडक्ट सरप्लस है, आपके आसपास आपने देखा कि मंडी में प्राइस नहीं मिल रहा है, तो उस रूरल एरिया में आसपास एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर के, इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा जो बड़ी प्रॉब्लम है वो एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर की है, जो कि नहीं के बराबर है, जिसके ऊपर बहुत ही ज्यादा ध्यान दिया जाना भी जरूरी है। एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब हुआ कि रूरल एरिया के अंदर स्टोरेज और प्रोसेसिंग फैसिलिटीज फॉर फार्मर्स, की फार्मर आज अगर कोई अपना प्रोडक्ट नहीं बेचना चाहता है या फिर वो उसको थोड़ा दूर भेजना चाहता है, तो उसको उन प्रोडक्ट्स की प्रोसेसिंग की फैसिलिटी अवेलेबल हो, जहां पे उन प्रोडक्ट्स को प्रोसेस करके तो कम से कम उनकी शेल्फ लाइफ को बढ़ा दिया जाए, या एक स्टोरेज फैसिलिटी अवेलेबल हो जहां पे वो कुछ दिनों के लिए अपने प्रोडक्ट को स्टोर कर सके, कोल्ड स्टोर टाइप। ये फैसिलिटीज आसपास नहीं होने से फार्मर फार्मर अपना प्रोडक्ट जो है वो सेल के लिए या फिर उसको होल्ड नहीं कर पाता है, जिसके कारण उसको उसको जो भी मार्केट प्राइस जिस भी वे में चल रहा था उसी में बेचना भी पड़ता है, कुछ प्रोडक्ट खराब भी हो जाता है जिससे उसको बहुत ज्यादा लॉस होता है। अब आती है फार्मर की एग्री प्रॉब्लम कि उसकी डायरेक्ट मार्केट लिंकेज ना होना। फार्मर को फार्मर ने अच्छा प्रोडक्ट उगाया, उसका प्रोडक्ट हार्वेस्ट भी अच्छा हो गया, मगर उसके पास डायरेक्ट मार्केट नहीं है। डायरेक्ट मार्केट का मतलब उसको मार्केट प्लेसेस अवेलेबल हैं, गवर्नमेंट ने भी मार्केट मंडियां बना दी कि आप वहां पे जाके अपना माल बेच सकते हो, मगर फार्मर को ये नहीं पता कि उसका प्रोडक्ट खरीदेगा कौन। वो हम मार्केट लिंकेज से हमारा मतलब वो है कि उसको अपने कस्टमर का नहीं पता कि कौन खरीदेगा, वो अनसर्टेनिटी में जाता है, मार्केट में जाके अपने प्रोडक्ट को सड़क पे एक तरीके से आप कह सकते हो कि एक जगह पे रख देता है, फिर लोग आते हैं, बायर्स आते हैं, कोई भी आ सकता है, एक्स वाई जी बायर्स आते हैं, एक किसी ने कुछ दाम लगाया, किसी ने कुछ लगाया, और जिसने भी जो भी दाम लगाया जिस पे फार्मर अग्री करेगा या कर पाएगा मौके के ऊपर, उसके पास ऑप्शन नहीं होते हैं, तो वो उसी में जो उनमें सबसे ज्यादा जो दाम देगा उसको दे देगा, और उनका जो सबसे ज्यादा दाम है वो फिर भी इतना कम होता है कि फार्मर का सर्वाइवल का इश्यू हमेशा इसीलिए रहता है, क्योंकि उसको सही दाम नहीं मिल पाता, क्योंकि जो रिटेल में प्रोडक्ट फार्मिंग प्रोडक्ट्स जो मार्केट में अवेलेबल होते हैं ऑलमोस्ट आप उनसे कह सकते हैं उनसे 70% लो उसको मंडी में मिलता है, और समटाइम्स तो 80-90% लो हो जाता है। 1 रुपए की चीज मार्केट में 10 रुपए में तो मिनिमम मिलेगी, मगर फार्मर को 1 ही रुपया मिलता है, जबकि उसकी प्रोडक्शन कॉस्ट कई बार ज्यादा होती है, इसीलिए फार्मर सर्वाइव नहीं कर पाता है, तो उसकी मार्केट लिंकेज होना बहुत जरूरी है। और एक फार्मिंग सेक्टर में फार्मर्स, ये एग्रीकल्चर क्राइसिस का सबसे बड़ा इशू है कि यही एक ऐसा सेक्टर है जिसमें कोई अश्योर्ड इनकम नहीं है, जॉब करने वाले को सैलरी मिल जाएगी, अगर जैसे ये कोविड जैसा एक हमारे लिए क्राइसिस आया तो इसको देखते हुए किसी को हाफ सैलरी में रख दिया जाएगा, कोई वर्क फ्रॉम होम करेगा तो कुछ ना कुछ अश्योर्ड इनकम का कहीं ना कहीं ऑप्शन होगा, मगर फार्मिंग सेक्टर, फार्मर, फार्मिंग कम्युनिटी जो 24/7 फील्ड में काम करती है, और जो सबसे बड़ी बात है कि जो फूड सिक्योरिटी का सबसे बड़ा पिलर है, फूड सिक्योरिटी लेके आने का, जो कि कंट्री की इकोनॉमिक में सबसे बड़ा जिसका हाथ है, वो फार्मिंग कम्युनिटी को कोई भी किसी भी तरीके की इनकम अश्योरेंस नहीं है, उनके पास ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है जिनसे कह सकें कि नहीं, अगर उनकी फसल नहीं हुई या उनका या कुछ भी ऐसी चीज हुई तो उनके पास अपने सर्वाइवल के लिए, इवन अपनी फैमिली को चलाने के लिए कुछ भी पैसा कहीं से आने का रास्ता है। तो हम यहाँ इसके इन मसलों के सोल्यूशन के ऊपर बात करेंगे, वही लेके आए हैं। अब आती है कस्टमर्स की बात, कस्टमर्स को मेन प्रॉब्लम क्या आती है, सबसे बड़ी बात तो नो प्राइस ट्रांसपेरेंसी, किसी कस्टमर को, किसी भी कस्टमर को ये नहीं पता होता कि हम ये प्राइस, फार्मर का प्राइस क्या है, जो उसको सेल कर रहा है मिडिल मैन है, जो रिटेलर है, होलसेलर है, उन्होंने उसमें कितना ऐड किया है, और टोटल एंड में जब पहुंचा कस्टमर के हाथ में तो वो किस प्राइस पे पहुंचा, तो ये किसी भी कस्टमर को कभी भी मार्केट में अवेलेबिलिटी नहीं है इस ट्रांसपेरेंसी की। दूसरा, किसी भी कोई भी कंज्यूमर, हम किसी भी बड़े प्लेटफॉर्म से खरीद ले, कोई रिटेल स्टोर से अगर हम कोई वेजिटेबल्स या खरीदते भी हैं, तो हम सिर्फ एक दिल को तसली दे सकते हैं कि हमने देखो चमकदार चीजें खरीदी, ये स्टोर से खरीदी, ये बड़े मॉल से खरीदी, तो ये अच्छी होगी,
मगर किसी के पास भी कोई भी वहां पे ट्रस्ट उस प्रोडक्ट की ट्रेसिबिलिटी प्रूफ नहीं होता है कि ये प्रोडक्ट क्या विदाउट केमिकल ग्रो किया गया है, क्या इसमें किसी भी तरीके का हार्मफुल केमिकल्स यूज नहीं किए गए हैं, वो हेल्थ के लिए कंज्यूम करने के लिए, ह्यूमन कंजप्शन के लिए वो है भी या नहीं। मगर इन बातों की कहीं पे भी कोई भी, खास करके सबसे इंपॉर्टेंट चीज फूड, जो कि सबसे पहले की है ह्यूमन, हमारा फ्यूल है ह्यूमन बॉडी का, उसके लिए भी ये चीज, ये फिर भी हम कंज्यूमर जो है वो ना तो उसको ट्रेसिबिलिटी मिल पाती है, ना ही वो बहुत ज्यादा इसके बारे में खोजबीन भी नहीं करते हैं। ये भी एक हम इस चीज को पॉइंट आउट करेंगे। कंज्यूमर्स को ये सुनना शायद अच्छा ना लगे, मगर ये सच है, कंज्यूमर्स इसके बारे में इसको बहुत ज्यादा सीरियसली नहीं लेते हैं। फिर पूर कस्टमर सपोर्ट, कई बार जो भी कोई ऑनलाइन को प्लेटफॉर्म यूज करता है कंज्यूमर, या कोई भी प्रोडक्ट में कोई इशू आता है तो वो सिर्फ अपने सप्लायर को एक बार बोल सकता है उसमें क्या इशू रहा, कैसे रहा, या फिर ये प्रोडक्ट कहाँ का है, किस दाम पे आया। इस तरीके की कोई भी कस्टमर की जो सर्विसेज होनी चाहिए प्रोडक्ट को सेल करने के लिए, जो कि एक प्रोटोकॉल होता है बेसिकली, कि आप अपने प्रोडक्ट के लिए आप अपनी कंपनी से पूछ सकते हो कि आपने कहाँ प्रोसेस किया, उसके ऊपर उसके डिटेल्स होना जरूरी भी है, ये गवर्नमेंट की गाइडलाइंस भी होती है। मगर ये सेक्टर एक ऐसा है जिसमें ना कस्टमर इतने डीप में जाता है, ना ही वो पूछता है कि भाई ये कैसे उगाया गया, ना ही वो नियर बाय अपने फार्म पे जहाँ पे ग्रो होता है उस वहाँ विजिट के बारे में भी ना उसको बताया जाता है कि किस जगह से ये आया है। कस्टमर पूछते नहीं है, अगर वो पूछते हैं तो उनको कोई भी किसी भी तरीके की कस्टमर सपोर्ट नहीं मिलती है, वेरी लो, बहुत ही रेयर कोई है जो बता पाता उनको, वो भी डायरेक्ट जो फार्मर्स हैं वही कह पाते हैं कि आप, वो ही कहीं ना कहीं कुछ सपोर्ट दे पाते हैं, बाकी ये सपोर्ट का बहुत बड़ा इशू है। एक लैक ऑफ वैरायटी, आपको कहीं पे वेजिटेबल्स मिलेगी, हमने स्टार्ट किया वेजिटेबल फार्म तो हमारे पास सिर्फ वेजिटेबल थी, हमारे पास फ्रूट्स नहीं थे, फिर मगर जो कस्टमर है जो वेजिटेबल खाता है वो फ्रूट भी खाता है, उसको मिल्क भी चाहिए, उसको ग्रेन्स भी चाहिए, पल्सेस भी चाहिए, हर्ब्स भी चाहिए, और ये सारा एग्रीकल्चर से आता है, और इसके सब के फार्मर्स अलग अलग एरिया में अलग अलग फार्मिंग करते हैं, और ये सभी अलग अलग हैं, इन्हीं को इकट्ठा करने की कम्युनिटी फार्मिंग का कंसेप्ट जो है वो इसीलिए है, एक कम्युनिटी सपोर्टेड एग्रीकल्चर और एक फैमिली फार्मर का मतलब ये ही है कि हम कम्युनिटी मिलके इन इन फार्मर्स को एक एक जगह पे उनको सपोर्ट करें, और हम एज एक प्लेटफॉर्म इन सभी फार्मर्स को एक फैमिली की तरह एक दूसरे के साथ कनेक्ट करें, सो दैट कि किसी भी कस्टमर को कुछ भी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस चाहिए, कुछ किसी भी तरीके के फार्मिंग से रिलेटेड कुछ भी प्रोडक्ट, फूड प्रोडक्ट की रिक्वायरमेंट हो, तो हम उनको वो एक ही जगह पे वो अपनी डिमांड रखें, वही फार्मर से वो उनके अवेलेबिलिटी हो पाए, सो दैट की ना किसी भी तरीके का इशू ना रहे। अब मैं बात करूंगा, ये इतनी प्रॉब्लम्स तो मैंने बहुत शेयर कर ली, इनमें से काफी आप लोगों ने सुनी हुई भी होंगी, और आप इसको सुन के अगेन लगा होगा कि भाई इतनी प्रॉब्लम्स बता दी, इनको शेयर कैसे करूंगा, अभी क्या जरूरत है। अभी जो आज की कम्युनिटी की हमारी सोशली और हमारी इकोनॉमिकली और हमारा इवन ह्यूमन ग्राउंड के ऊपर भी जो सबसे ज्यादा नीड है वो है एग्रीकल्चर को सस्टेनेबल करने की, तभी हम सस्टेनेबल लिविंग की बात को जस्टिफाई कर पाएंगे, और वो पॉसिबल है कम्युनिटी सपोर्टेड एग्रीकल्चर से। इसके लिए एक डेडिकेटेड बिजनेस मॉडल डिजाइन किया गया है टू एम्पावर फार्मिंग कम्युनिटी, और कस्टमर, जिसमें कस्टमर डायरेक्टली कनेक्टेड होता है विद फार्म्स के साथ, इवन वो सिर्फ फार्मर ही नहीं, वो फार्म्स की इंडिविजुअल फार्म्स को भी आइडेंटिफाई करता है, जिसमें फार्मर्स के कुछ बेनिफिट्स हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट बेनिफिट्स हैं इससे, हमारे प्लेटफॉर्म से, हमारे कम्युनिटी फार्मिंग कंसेप्ट से, जिसमें एक तो फार्म लेवल ट्रेडिंग हो जाती है, फार्मर को अपनी ट्रेडिंग के लिए कहीं नहीं जाना, फील्ड असिस्टेंस की फैसिलिटी उसको मिलती है, उसको वहीं ऑन ग्राउंड फील्ड असिस्टेंस, डेडिकेटेड फील्ड असिस्टेंस मिलता है, प्री एंड पोस्ट हार्वेस्ट एक्टिविटीज मैनेजमेंट, जो क्या भी प्री हार्वेस्टिंग क्या होगा, पोस्ट हार्वेस्ट में उसकी कैसी जरूरत रहेगी, वो हम पहले से एनालाइज करते हैं, वो फार्मर्स को पहले से पता होता है, वो मैनेजमेंट कैसे करना है, कैसे रिकॉर्ड्स बनाने हैं, कैसे सब इंफॉर्मेशन को अपने पास किस तरीके से रखना है, उसको कैसे समझना है, वो भी उनको बताया जाता है, तो फार्मर बड़ा ही कंफर्टेबल आज अपने फील करता है, और उसको बहुत ही ज्यादा बेनिफिट होता है, क्योंकि उसके जो इधर से उधर भागदौड़ थी, जो मार्केटिंग की, या क्या करूं मैं, किससे ये पता करूं मेरी फसल खराब हो जाएगी, बारिश खराब हो जाएगी, अच्छा बीज कैसे मिलेगा, इन सारी चीजों की, कल को मैं कहां बेचूंगा, तो इन सारी चीजों की, सारी प्रॉब्लम्स का उसको सॉल्यूशन एक ही जगह मिलता है।
फिर क्वालिटी इनपुट्स और फार्म इक्विपमेंट को उसको अवेलेबल हो जाते हैं, जिसमें फार्मर को कहीं पे भी मार्केट में ट्रेडिंग के लिए नहीं जाना, कोई डिलीवरी के लिए नहीं जाना, कोई कस्टमर को एंगेज करने के लिए मार्केटिंग के लिए इधर उधर नहीं घूमना। कस्टमर्स को बड़े जो खास बेनिफिट्स होते हैं वो होते हैं केमिकल फ्री फार्म प्रोडक्ट्स, उसको रीजनेबल प्राइस पे मिलते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास प्राइस ट्रांसपेरेंसी है, डायरेक्ट फार्म से उन कंज्यूमर तक आ रहा है, तो किसी भी तरीके का उसके अंदर प्राइस का मैनिपुलेशन नहीं है। दूसरा, केमिकल फ्री है, पूरा ट्रेसिबिलिटी के साथ उनको प्रोडक्ट जो प्रोडक्शन होता है वो सोयल टू सेल है, कौन सी मिट्टी में कौन सा सीड सोइंग करी गई, उसके बाद उनमें क्या फार्मिंग प्रैक्टिसेस हुई, किस तरीके से उसमें क्या क्या फर्टिलाइजर्स डाले गए, वो सारी चीजें जब उसको बताया पता होता है, ट्रेसिबिलिटी होती है, तो क्वालिटी का इशू खत्म हो जाता है। लॉजिस्टिक डिलीवरी का इशू नहीं, वो जब चाहें वो अपना शेड्यूल करें, डिलीवरी शेड्यूल करें, और हार्वेस्टिंग और डिलीवरी शेड्यूल जो लॉक इन किया जाता है उसके हिसाब से उनको डिलीवरी हो जाती है। और प्राइस फ्लक्चुएशन कंट्रोल्ड हो जाती है इसमें, क्योंकि मार्केट में कभी टमाटर 10 रुपए किलो बिकता है, कभी 100 रुपए किलो बिकता है, तो ये जो डेली प्राइस फ्लक्चुएशन आती है, तो इससे फार्मिंग से फार्म से जुड़े होने से कंज्यूमर को ये इशू खत्म हो जाता है कि उसको डेली मार्केट फ्लक्चुएशन का कोई फर्क नहीं पड़ता। इसका हमारे लिए रोड मैप है, हमने जो रोड मैप बनाया जिसके ऊपर हमने काम किया है वो है, सबसे पहला है फार्म लैंड एक्विजिशन। हमने फार्म लैंड को इसमें एक अलग एंटिटी के हिसाब से आइडेंटिफाई किया है, हमने उसको कंसीडर जो किया है वो अलग एंटिटी के हिसाब से कंसीडर किया है। हम सबसे पहले फार्म लैंड को एक्वायर करते हैं, उसमें फार्म लैंड का इंस्पेक्शन एनालिसिस होता है, और उसके हिसाब से उसमें उसकी हम क्वालिटी, एरिया, जियोग्राफिक लोकेशन, आसपास नियर बाय मार्केट, लॉजिस्टिक्स, सब सारे जो पैरामीटर्स हैं उन सारे पैरामीटर्स के हिसाब से उस लैंड को रैंकिंग दी जाती है। फिर पर एकड़ एक फिजिबिलिटी, फाइनेंशियल फिजिबिलिटी निकाली जाती है कि मिनिमम हम इस लैंड से क्या पर एकड़ रेवेन्यू क्या जनरेट कर पाएंगे, और उसको वो उसका पर एकड़ की एनुअल रिटर्न की मार्किंग कर दी जाती है। फार्मलैंड अक्वायर करते हैं, हमने यहाँ पे फार्मलैंड को सिक्योर कर दिया कि हम मिनिमम इस लैंड के ऊपर जो जितनी फार्मलैंड हम अक्वायर करेंगे, जो फार्म जिनके साथ हम कोलैबोरेशन करेंगे, उस फार्मलैंड को मिनिमम इतना रेवेन्यू पर एकड़ उस लैंड को दिया जाएगा। उसके बाद आता है फार्मर एक्विजिशन। फार्मर एक्विजिशन में हम हमारा दूसरा जो फार्म लैंड के बाद में जो अगला स्टेक होल्डर है वो है फार्मर्स, ऑब्वियसली सबसे इम्पोर्टेंट। इसमें हम सबसे पहले फार्मर्स के साथ इंटरेक्शन करते हैं, इंट्रैक्शन के बाद उनकी शॉर्टलिस्टिंग करी जाती है, उनके साथ डिस्कशन कोलैबोरेशन के साथ के ऊपर डिस्कशन होता है, उनके स्किल सेट को देखा जाता है, उनको कि क्या उनमें स्किल है, किस तरीके की वो नॉलेज रखते हैं, उसके हिसाब से उनकी पूरी इंट्रैक्शन पूरी जानकारी के बाद में फार्मर्स को हम अपने साथ अपना पार्टनर बना के उन फार्मर्स को एक्वायर करते हैं। उनके साथ कोलैबोरेशन पूरा डिस्कस करी जाती है, वन टू वन मीटिंग होकर उनको फिर उस पर पूरी की पूरी जानकारी दी जाती है, और उसके हिसाब से पूरी एक्सपर्ट असिस्टेंस के साथ में फार्मर्स को अपने साथ कोलैबोरेट करवाया जाता है। फिर आता है कस्टमर एक्विजिशन। हमारे लिए कस्टमर कौन है? हमारे लिए कस्टमर एंड यूजर है, हमारे लिए कस्टमर ग्रुप हाउसिंग सोसाइटीज हैं, क्योंकि ये कम्युनिटी सपोर्टेड है, तो एक पूरी कम्युनिटी को हम कैटर करते हैं, पूरी कम्युनिटी को टारगेट करते हैं, जिसमें एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है। ग्रुप हाउसिंग में हम ग्रुप्स ऑफ फैमिलीज को इन्वाइट करते हैं कि आप आइए, पूरे ग्रुप के साथ आइए। इंडिविजुअल कस्टमर शायद को ये फैसिलिटियाँ अवेलेबल नहीं है, या फिर उन्होंने इस कम्युनिटी फार्मिंग के बारे में बहुत ज़्यादा लोगों ने अर्बन एरिया में नहीं सुना हुआ है, और लोग एक दूसरे से इतना इंटरेक्शन नहीं कर पाते हैं, तो इंडिविजुअल फैमिली थोड़ा हेजिटेट फील करती है कि हम कहाँ पे फार्म पे जाएंगे, रूरल एरिया में जाएंगे, क्या करेंगे। वो उसको सिर्फ एक आध दिन का पिकनिक तो फील कर सकती है, मगर वो रेगुलर इंटरेक्शन में थोड़ा सा अगर हेजिटेशन लगे, तो हमने इसको एक कम्युनिटी पुलिंग सिस्टम को प्रमोट किया, और उसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट आया, क्योंकि फिर सभी अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज के 10-10 फैमिलीज के ग्रुप्स को हमने इनवाइट किया, जिसमें वो फैमिलीज भी बहुत ही कंफर्टेबल फील करती है, क्योंकि उनको एक कंपनी, एक लाइक माइंडेड पीपल की ऑलरेडी कंपनी होती है, वो इंडिविजुअल वाली जो एक नई चीज में एंटर होने वाली जो एक फील होता है वो नहीं रहता है, हेजिटेशन नहीं रहता है। एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में हम स्कूल्स में पेरेंट टीचर मीटिंग के जैसे होती है, पीटीएम होती है, उसी हिसाब से हम जो टीचर्स हैं, जो मैनेजमेंट है, हम उनको इनवाइट करते हैं कि आप आइए, आप उसको ले जाके अपने स्कूल के अंदर उसकी एक उसका एक सेशंस करवाइए, हमें बुलाइए, वो सेशंस वो खास करके पीटीएम के दिन सेशंस हो सकते हैं, सो दैट कि पेरेंट्स को पता लगे, उन बच्चों के लिए वो पता हो कि कैसे फूड को ग्रो किया जाता है। हॉस्पिटल में हम डॉक्टर्स को, क्योंकि हेल्थ के लिए हमारे वॉरियर्स जो डॉक्टर्स हैं,
वो सबसे ज्यादा उनका सारा दिन यही काम होता है, वो हेल्थ हैजर्ड सबसे ज्यादा देखते हैं। हम उनको इनवाइट करते हैं कि वो यहाँ आए, वो इस कम्युनिटी फार्मिंग को प्रमोट भी करें और इसको कंज्यूम भी करें इन प्रोडक्ट्स को, सो दैट कि वो हेल्दी रहे। हेल्दी खाना सबसे ज्यादा जरूरी है। कॉर्पोरेट ऑफिसेज में सारा दिन 10 to 5 जॉब और कुछ तो 12 आवर्स की शिफ्ट करते हैं, तो उनको और खाने के नाम पे उनको बस बाहर का ही लेना पड़ता है, मैगी खा लिया या कुछ पिज्जा बर्गर ऑर्डर कर दिए या फिर बना बनाया कुछ भी। तो हम उनको इनवाइट करते हैं कि एटलीस्ट वो इस प्रोग्राम से जुड़े, कम्युनिटी फार्मिंग के प्रोग्राम से जुड़े और जुड़ के अच्छा, ताकि उनको अच्छा प्रोडक्ट, अच्छी चीजें टाइम पे अवेलेबल हो सके और वो अपने हेल्थ के ऊपर एक कॉन्शियसनेस क्रिएट हो, एक नॉलेज ले कि किस तरीके से उनको हेल्दी रहना है, कैसा उनको खाना है। उनको वो जुड़े तो कम्युनिटी को भी फायदा हो, खुद की उनकी सेहत भी, उनकी फैमिली को भी फायदा हो। गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं वो हमारे टारगेट हैं। उसके बाद हम सोशल पूलिंग और रेफरेंस मार्केटिंग, हमारा सबसे बड़ा इसमें बेनिफिट है क्योंकि मैंने स्टार्ट किया था 2 कस्टमर्स के साथ और अभी तक हम जैसे जैसे धीरे धीरे ग्रो हो रहे थे, अभी हमें बहुत ज्यादा मार्केटिंग की जरूरत नहीं पड़ी है। ऑलमोस्ट मैं 57 के आसपास हमारे करंट डेडिकेटेड कस्टमर्स हैं और जो पार्ट टाइम कस्टमर्स हैं वो तो बहुत ही ज्यादा है। अभी लॉकडाउन के चक्कर में हम रुक गए थे थोड़ा, क्योंकि ये बड़ा इशू हुआ इसके कारण, हमारे सप्लाई और हमारे स्टाफ और हर चीज में बड़ा इशू आया, हमारे कस्टमर्स के लिए भी मार्केट में प्रोडक्ट अवेलेबल नहीं थे। तो हमने सोशल पूलिंग का किया कि एक जगह पे एक सोशली एक भी फैमिली भी अगर कोई विजिट करती है तो वो अपने नियर बाय 10 फैमिलीज का प्रोडक्ट लेके भी जा सकते हैं या फिर वो उनको कैटर भी कर सकते हैं, वो उनको मैनेज भी कर सकते हैं। तो इस हिसाब से हमारे कस्टमर एक्विजिशन हुई, जिसका हमें हम और हमारे सारे प्रीशियस कस्टमर, अभी हमारा जो अगर जिसको चर्न रेट बोलते हैं कि आपने कितने कस्टमर रुके और कितने गए, तो हमारे जो डेडिकेटेड कस्टमर्स हैं वो रुके हुए कस्टमर्स ऑलमोस्ट हमारा टारगेट, मैं कह सकता हूं कि हमारा जो रेटिंग है वो 99% है, क्योंकि 100 में से शायद ही एक कस्टमर ने वो भी किसी इश्यू से को ट्रांसफर की वजह से या रुका हो, अदरवाइज कोई भी कस्टमर ने अभी तक हमें हमारी प्रॉब्लम को भी समझा है कि ये नहीं है कि हमेशा हमने सब कुछ, जैसे बारिश आ गई कुछ प्रॉब्लम होगी तो हमारी डिलीवरीज भी डिले हुई है, बट उनको पता है कि वो वैलिड रीजन है और मगर डिले हुई है, खत्म नहीं हुई है। तो हमने हर चीजों को बड़े ही तरीके से मैनेज करते हुए हमारा ये प्रोडक्ट आज एक अच्छे मुकाम पे पहुंचा है। हमारी इम्प्लीमेंटेशन स्ट्रेटजी जो हमने इसके लिए बनाई और जो हमने सक्सेसफुली जिसको पूरा किया है, ये हमारा गुड़गांव का कम्युनिटी फार्म है। ये 2 acre लैंड है, एक मार्जिनल फार्मर के हिसाब से हमने डिजाइन किया था इसको कि एक मार्जिनल फार्मर जो 1.5-2 acre लैंड रखता है वो किस तरीके से सर्वाइव करेगा और हम उसको कैसे डेवलप करेंगे। तो ये हमारा फार्म जो आप लैंड देख रहे हैं, तो ये 2 acre लैंड फार्म लैंड है और इसमें हम ऑलमोस्ट 15 to 25 तरीके की वेजिटेबल्स, कभी 15, 16, 18 भी होती है, कभी 25 तक पहुंच जाती है, वो अलग अलग टाइमिंग के हिसाब से, बट मिनिमम इतनी रहती है, मैक्सिमम कई बार 30 तक भी पहुंची है टाइप्स ऑफ वेजिटेबल्स और कुछ हर्ब्स भी और कुछ सैलड्स जो ग्रीन सैलड्स होते हैं, एक्जॉटिक सैलड्स होते हैं। तो हमने उनको अलग अलग वेराइटीज को यहाँ पे डेवलप किया और एक अच्छे तरीके से हमारे काफी फैमिलीज को जो भी यहाँ से जुड़ी, हमने उनको डेडिकेटेड सप्लाई करी और वो प्रोडक्ट देने से बहुत ही वो फैमिलीज आज भी जुड़ी, वो आती भी हैं यहाँ। ये हमने डेली वेजी लेबर थी, इस प्रोजेक्ट से सबसे ज्यादा फायदा रूरल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन में भी हुआ, जो डेली वेज लेबर्स हैं जिनको कभी काम मिलता है कभी नहीं मिलता, महीने में 10 दिन काम मिला, 15 दिन मिला, 20 दिन मिला, सीजन में 25 दिन भी मिला, मगर नहीं मिला तो पूरा महीना ही नहीं मिला। तो हमने उनके स्किल को देखते हुए उनको ट्रेन किया और जो फार्मिंग कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं तो उनको पता है फार्मिंग कैसे करनी, बस मैकेनिज्म हमने बताया, हमने अपने तरीके से उनको सारी चीज को प्लान करते हुए डिजाइन करते हुए हमने उनको ट्रेनिंग देने के बाद में उनको परमानेंट एम्प्लॉयमेंट दे दी। आज ये लोग जिनमें से आप कह सकते हैं कि फीमेल्स ज्यादा हैं क्योंकि हमने फोकस उनको ज्यादा किया है, हमने 50-50 रेशो रखा है अपने प्रोजेक्ट में, मगर फिर भी फीमेल्स का रेशो ज्यादा आता है क्योंकि वो काम करने में माहिर भी हैं और वो करना चाहती भी है। रूरल एरिया में फीमेल्स काफी काम करना चाहती है मगर उनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पाती है। और जब ये हमने परमानेंट मंथली पे स्केल के ऊपर जब जॉब ऑफर करी तो वो अपने आप में ही एक प्राउड फील करती थी कि भाई उनको भी कोई मंथली सैलरी पे रखेगा, ये किसी ने सोचा नहीं था, मगर आज वो अच्छे तरीके से ये अपनी जॉब का आनंद उठा रही है। कस्टमर्स अपना जो भी कंज्यूमर्स यहाँ आए, जो भी कम्युनिटी फार्मिंग में के बारे में ले, उनका वो चूज कर सकते हैं कि उनको क्या कंज्यूम करना है, वो कौन से प्रोडक्ट
कोई कुछ किसी भी तरीके के प्रोडक्ट खाता है, कोई कुछ नहीं खाता है, तो जो भी उनकी चॉइस ऑफ वेजिटेबल्स है, चॉइस ऑफ प्रोडक्ट्स है, एग्री प्रोडक्ट्स है, ग्रेन्स है, पल्सेस है, किसी भी तरीके का, वो अपने पूरा चार्ट हम उनसे डिस्कस करते हैं सीजन के हिसाब से, हम पूरे साल का उनको बताते हैं, तो वो पहले से चूज कर सकते हैं, वो मॉडिफाई भी कर सकते हैं बीच में जब भी उनको लगे कि नहीं हमने ये इस चीज को इस वे में ग्रो करना है, तो वो चूज करते हैं, मगर हम उनके हिसाब से हम ग्रो करते हैं। उन्होंने चूज कर लिया क्या क्या उनको आने अपकमिंग उनको चाहिए, हम उनके हिसाब से अपने सीड्स, अपने जो भी कस्टमर्स विजिट करते हैं वो फार्मिंग का एंजॉय भी करते हैं, कुछ फार्मिंग कैसे हो रही है वो देखते हैं, वो उसमें पार्टिसिपेट भी करते हैं, और इवन वो अपने बच्चों और फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ आते हैं सॉरी उनको अच्छा फील भी होता है, और वो इस सारी चीज को देखते हुए, और सबसे बड़ी बात है कि वो अपने हाथ से हार्वेस्टिंग करना भी पसंद करते हैं, बहुत बार वो आते हैं वो हार्वेस्ट करते हैं, और जाते हुए जैसा कि इस पिक्चर में दिखाया गया है, जैसे एक हमारे कस्टमर आए थे तो वो एक उसके आसपास हमारे टोटल 8-10 कस्टमर्स के कम सोसाइटी में रहते हैं एक ही जगह पे आसपास में, तो वो नेबर्स हैं सभी, तो वो एक फैमिली आई तो उन्होंने आए वो यहाँ पे रहे पूरा दिन, बढ़िया फार्मिंग का एंजॉय किया, और जाते हुए सभी के लिए उनकी डिलीवरीज को ले भी गए, तो ये भी एक अच्छा एक्सपीरियंस रहा उनके लिए भी, हमारे लिए भी, कि कोई अगर विजिट करता है तो हमें भी डिलीवरी के लिए स्पेशल जरूरत नहीं पड़ती, अगर वो आके भी ले जाते हैं तो दोनों ऑप्शन कस्टमर्स के लिए अवेलेबल है यहाँ पे। ये हम फार्म पे ग्रो करते हैं किसी जैसी कस्टमर्स की चॉइस है, जो उन्होंने कहा कि हमें ये ग्रो करना है, हमने उसके हिसाब से ग्रो किया, हमने उसके हिसाब से सोइंग करी, उसको ग्रो किया, और हार्वेस्ट कस्टमर्स की डिमांड के हिसाब से हार्वेस्ट हम करते हैं और उनको वो अप्लाई कर दी जाती है। हम स्किल एंड ट्रेनिंग प्रोग्राम स्टडी आसपास के फार्मर्स के साथ, जो मार्जिनल फार्मर्स हैं उनके साथ भी ट्रेनिंग प्रोग्राम करते हैं, जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है, सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट्स हैं, साइंटिस्ट हैं, हम उनको साथ लेते हैं, उनके साथ हम जाते हैं, कुछ लैंड इंस्पेक्शन करना है, कुछ फार्मर एक्विजिशन के लिए, कुछ जो एनलिस्टिंग फार्मर्स हैं, जो फार्मर्स जिन जिनको इस प्रोजेक्ट के बारे में बताया गया, तो बहुत ही ज़्यादा इसके बारे में रुझान देखने को मिला, बहुत ही ज़्यादा फार्मर्स आए, उन्होंने इस चीज़ की तरफ देखा और इसको पसंद किया और अपनी इच्छा जताई कि वो इसके लिए इसमें जुड़े। तो ये फार्म लेवल पे ट्रेनिंग है, हम उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाते हैं फार्मिंग की, और उनको फुल सपोर्ट रहता है, ऑनलाइन सपोर्ट रहता है, तो फार्म लेवल प्रोसेसिंग है हमारा, जो भी प्रोडक्ट्स है वो फार्म लेवल पे प्रोसेस होके फार्म लेवल से ही आगे जाएगा, कम्युनिटीज आती हैं, कोलो फार्म, एवरी स्टेक होल्डर जो भी चाहे, कुछ रिटेलर्स भी हैं जिनको अच्छा अपने कंज्यूमर्स के लिए अच्छा चाहिए वो भी आते हैं, वो अपना वो भी एज ए कम्युनिटी फार्मिंग में अपना एक स्टेक होल्डर जुड़ते हैं, मोस्टली फैमिलीज हैं जो आती हैं वो हार्वेस्ट करके ग्रो करके, और सबसे बड़ी बात है कि इस रीजनेबल प्राइस में, क्योंकि जब कम्युनिटी फार्मिंग की बात आती है तो ये कम्युनिटी फार्मिंग, ये डेली का 2 किलो 5 किलो चाहिए उस हिसाब से आप ले लो, वो सिस्टम नहीं है कम्युनिटी फार्मिंग में। थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, कम्युनिटी सपोर्टेड एग्रीकल्चर में कम्युनिटीज एग्रीकल्चर में इन्वेस्ट करती हैं और बदले में उनको हेल्दी और ट्रेसिबिलिटी के साथ में बेस्ट प्रोडक्ट मिलता है। इन्वेस्टमेंट मीन्स नॉट कि लाख्स ऑफ करोड़ ऑफ रुपीज की इन्वेस्टमेंट करनी है, उनको अपने मंथली बजट का, एक मंथली बजट का एक हिस्सा है, जैसे कि मैं अपने कम्युनिटी या अगर हमारे प्रोजेक्ट का अगर मैं एग्जाम्पल दूँ, तो हमने एक सब्सक्रिप्शन मॉडल निकाला जिसमें हम 2,000 रुपये से लेकर 7,000 रुपये मंथली लेते हैं फैमिली की नीड के हिसाब से, जिसमें 5 किलो वेजिटेबल्स 5 kg फॉर 2,000 रुपीज 5 kg वेजिटेबल्स ऑन एवरी फोर्थ डे समटाइम्स फिफ्थ डे, वो भी फ्लेक्सिबिलिटी है 3 से 5 दिन की कंज्यूमर के हिसाब से, क्योंकि उनकी जैसी नीड है हम वैसी ही, क्योंकि हार्वेस्ट पीरियड एवरी थर्ड टू फिफ्थ डे चलता है, साइकिल रहता है 3 से 5 दिन में हार्वेस्ट होता है, फिर उसके बाद फिर उतना साइकिल लेता है दोबारा हार्वेस्टिंग के लिए, प्रोडक्ट्स हमें चाहिए होता है फार्मिंग में। तो इसमें मंथली अपनी सब्सक्रिप्शन के हिसाब से, मंथली इन्वेस्टमेंट के हिसाब से कंज्यूमर अपना पैसा फिक्स प्राइस हमें देता है और फार्मर्स के लिए एक तरीके से डिपॉजिट करता है, और अपनी चॉइस उसकी चॉइसेस के हिसाब से हम उसको वेजिटेबल्स ग्रो करते हैं और उनको पहुंचाते हैं केमिकल फ्री वेजिटेबल्स। अगर हम ऑर्गेनिक केमिकल फ्री मार्केट वेजिटेबल्स के प्राइजेस के हिसाब से हमारे इस फार्म को कंपेयर करें तो आप ये कहेंगे कि उसका तो हम कंपेयर भी नहीं कर सकते, क्योंकि डिफरेंस मार्केट में अवेलेबल जो प्रोडक्ट्स हैं उनका इंडिविजुअल प्राइस और हमारे प्रोडक्ट का प्राइस में अच्छे ज़्यादा डिफरेंस है, हमारा बहुत ज़्यादा सस्ता है, वो बहुत ज़्यादा महंगा है।
अब हम जो मार्केट में नॉर्मल प्रोडक्ट अवेलेबल है, जो हम नॉर्मल स्टोर से खरीदते हैं या नॉर्मल ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से कहीं से मंगवाते हैं, हमारा उसके आसपास डेली प्राइसेस की अगर बात करें तो उससे थोड़ा सा ज्यादा है, मगर ऑब्वियसली आपको हेल्दी प्रोडक्ट की गारंटी मिलती है वो हम दें। अब अगर आप अपने फाइनेंशियल एक्सपेंसेस का एनालिसिस मंथली, क्वार्टरली और ईयरली बेस पे करोगे तो आप हैरान रहेंगे। कंज्यूमर्स ने जब अपने एनालिसिस किया फाइनेंशियली तो हैरान रह गए वो, ये जानते हुए कि उनका असल में जो एनुअल बजट था जिसमें उन्होंने पिछले साल ज्यादा खर्च किया था किचन बाइंग के ऊपर, इस तरीके के एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स की बाइंग के ऊपर, फ्रूट वेजिटेबल्स पल्सेस ग्रेन्स या इनमें ये इन सारी चीजों की जो खरीदने में जितना पैसा उन्होंने लगाया था, इस सब इस कम्युनिटी फार्मिंग में उनको बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट मिलता है उससे कम दाम में, तो उनको एनुअल उनके बजट में को भी बेनिफिट हुआ, उनको तो पैसे इवन बचे, बचत हुई उनको। और सबसे बड़ी बात है कि हेल्थ साइड जहां पे वो हमेशा रिस्क पे हैं, सॉरी मार्केट से खरीदते हुए जैसे वो रिस्क पे चलते हैं, वो रिस्क उनका खत्म हो गया कि वो आज अपनी फैमिली को एक बहुत ही बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट प्रोवाइड करवा सकते हैं। अब हमारा अगला जो इसके ऊपर जो भी लॉकडाउन के कारण भी थोड़ा डिले भी हुआ, अभी हम इसको सारा भी हमारा ऑफलाइन था सारा मॉडल, ये अब हम इसको ऑनलाइन डेवलप कर रहे हैं। ऑनलाइन में कोई भी कस्टमर और फार्मर्स एंगेज कर सकते हैं, सब कुछ ट्रेसेबिलिटी, कस्टमर अपने फार्म को, फार्म के फार्मिंग प्रैक्टिसेस को, उनकी रिपोर्ट्स, डेली रिपोर्ट्स को एक्सेस कर सकता है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू, और कब फार्मलैंड क्या का क्या स्टेटस है, फिर प्री एंड पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट क्या हुआ, प्रोक्योरमेंट प्रोसेसिंग क्या रही, स्टोरेज कहाँ पे किया गया, कितने दिन किया गया, कितने मिनट किया गया, हर एक चीज की, और उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन कब शुरू हुआ, कब एंड कस्टमर तक पहुंचा, ये सारी इंफॉर्मेशन को वो पूरा एक रिकॉर्डिंग ट्रैक रिकॉर्ड रख सकता है, वो उसको ट्रेस कर सकता है। तो ये मेरी तरफ से ये हमारा कम्युनिटी फार्मिंग मॉडल है जो मैंने आपको प्रेजेंट किया। थैंक यू परीक्षित। वी हैव वन क्वेश्चंस, वन क्वेश्चन फ्रॉम अमोद शर्मा। He is saying that, sir, for 2 acres land, what is the average income per annum and employment generated? Sir, for 2 acres land, I generate 3 permanent employment and 2 is temporary employment for rural area, क्योंकि हमें daily wages, labor भी चाहिए होती है, तो वो उस model में हमने 2 acres के हिसाब से हमने 5 लोगों को job permanent और temporary base के ऊपर दी है। और जो रेवेन्यू की बात है कि हम कितना इसमें रेवेन्यू जनरेट कर लेते हैं, तो ऑलमोस्ट अभी मैं बता सकता हूं कि हम 1.2 लाख रुपीस पर मंथ के हिसाब से, हम एवरेज के हिसाब से अगर बात करें तो हमारा इसमें रेवेन्यू है सॉरी और जो ग्रो जो नेट रेवेन्यू हमारा एनुअल आया, क्योंकि बीच में 2 से 3 महीने आपका एक साइकिल रहता है जिसमें आपकी एक प्रोसेस मैं आपको कवर करना होता है, तो हम पूरा एनुअल जो है वो 9 months का अगर काउंट करें तो ऑलमोस्ट 85,000 रुपीस पर मंथ हमारा रेवेन्यू है। अनदर क्वेश्चन इज हाउ यू एक्वायर योर कस्टमर्स। कस्टमर अभी हमारा सारा कस्टमर एक्विजिशन की बात है, तो हमारे पास इंक्वायरी ज्यादा है और हम उसको स्टेप बाय स्टेप स्लोली स्लोली उनको एंगेज कर रहे हैं, अपनी कैपेसिटी को बढ़ा रहे हैं, क्योंकि हमने अभी विदाउट मार्केटिंग हमारी मोस्टली एक्विजिशन ऑलरेडी रेफरेंस बेस के ऊपर सबसे ज्यादा है, क्योंकि हम जो भी हमारा कस्टमर बनता है वो अपनी कम्युनिटी में जहाँ भी इस मॉडल को डिस्कस करता है, तो हमें इस बहुत ही ज्यादा इसका अच्छा रिस्पांस मिलता है। बाकी हमारे हमारे कम्युनिटी एंगेजमेंट प्रोग्राम्स हैं जो हम अलग अलग सोसाइटीज में जाके अपने प्रोडक्ट के बारे में उनको अवेयर करते हैं, टाइमिंग के हिसाब से, गेट टुगेदर के हिसाब से हम उनको अवेयर करते हैं, और जाके हमने हालांकि 2 बार किया है इसको, ज्यादा इसलिए नहीं करें क्योंकि हमारे पास इंक्वायरी ज्यादा आने लग गई और हमने अपनी कैपेसिटी बढ़ाना, हालांकि अभी हमने अभी 30 एकड़ का फार्म और डेवलप कर लिया है जो रेडी टू, मतलब हमने उसकी बेसिक
इस कोविड में अगर मैं बात करूं अपने कंपनी की, तो हमने इस लॉकडाउन के अंदर हमने ओपन कर दिया था सभी के लिए अपने प्रोडक्ट्स को एक्सेस करना, ताकि वो अच्छे हेल्दी प्रोडक्ट्स खा पाए। और गुड़गांव में ऑलमोस्ट हमने हर दूसरे दिन 200 से ज्यादा लोगों को, फैमिलीज को अपने प्रोडक्ट्स अवेलेबल करवाए हैं। Another question is, how do you manage logistics for delivering? Is it on hire basis or own? No, this is we start this on our hire basis, because हमारी deliveries जो हैं वो एक बहुत ही time schedule है, तो हमने local जो rural area के अंदर ही employment देने के हिसाब से plan किया, वो हमने collaboration के ऊपर deliveries के हिसाब से, और वो हमारे लिए convenient भी रहा। हालांकि हमने अपनी दो से तीन महीने हमने अपनी लॉजिस्टिक को भी मैनेज किया, मगर इस स्केल पे देखते हुए हमने अपनी लॉजिस्टिक से ज्यादा हम आउटसोर्स करने पे हमने फोकस करने में हमें रिजल्ट अच्छे ज्यादा बेटर आए, क्योंकि उसमें एक एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होता है, किसी और के लिए आउटसोर्स वर्क दोगे तो उसकी किसी और की लाइवलीहुड भी इम्प्रूव होती है, और दूसरा हमारे काफी ज्यादा हेडेक्स उसमें कम हो जाते हैं। Another question is, how you decide your price of subscription from your customers? हमने अपना जो सब्सक्रिप्शन जो प्राइसिंग है वो हमने डिसाइड करी है, एक तरीके से हम अपनी फार्मिंग की कॉस्ट और हम अपनी जो लैंड की प्रोडक्ट की जो हमारे प्रोसेस की कॉस्ट है, हमने उस कॉस्ट का एक फॉर्मूला है, हमने इवन हमने उसमें C2+50% स्वामीनाथन जी का जो कंसेप्ट है उसको भी ऐड किया है, उसको भी हमने कंसिडर करते हुए हमने एक प्राइस डिसाइड किया, जिसमें फार्मर को भी अपना मार्जिन, सबके लिए अपना एक मार्जिन डिसाइड करते हुए हमने कस्टमर के लिए एक मंथली सब्सक्रिप्शन का प्राइस कर दिया। मार्केट प्राइस कुछ भी रहे, कोई भी प्रोडक्ट अप जाए, कितना भी अप चला जाए, उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है, माय कस्टमर। सो हाउ यू विल मैनेज द लॉस ऑफ द यील्ड इन केस ऑफ एनी नेचुरल अदर कैलेमिटीज? किसी भी तरीके की नेचुरल कैलामिटी में कुछ अगर क्रॉप लॉस हो भी जाता है, तो हम उसमें इसको लॉस नहीं कहेंगे, हम उसको एक टाइम का लॉस जरूर कहेंगे, क्योंकि प्रोडक्ट को तो ऑलमोस्ट कम्युनिटी फार्मिंग में एक फार्म से दूसरे फार्म का कवर हो जाता है, जिस जगह की कुछ यील्ड हमारी लॉस होती है, हम उसको इमिडिएटली रिप्लेस करते हैं नई के साथ, क्योंकि दूसरा कोई ऑप्शन वहां नहीं होता है। और इस कम्युनिटी फार्मिंग का फायदा ये है कि हमारे पास हर चीज बैकअप में पहले से है, हम ऑलमोस्ट आजकल तो उसका ध्यान भी लगाया जा सकता है, पता भी किया जा सकता है कि कब बारिश आएगी, कब कैसा एनवायरनमेंट रहेगा, उस एनवायरनमेंट के हिसाब से मोस्टली अपनी टेक्नोलॉजी को यूज करने के का फायदा ये हुआ है कि हम काफी हद तक 70% तक तो अपना लॉस सेव कर जाते हैं, थोड़ा बहुत होता है तो वो सरप्लस में ही एक तरीके से आप एक्सेस में जाता है, उससे ना कम्युनिटी को इश्यू है ना ही फार्म को। Another question is, the price you decide is based on the market price, or like for a family of 5 members or a family of 3 members, how much price you charge per month? Small families, हमने एक सबसे जो हमारा minimum जो size है subscription का वो 2100 rupees है, 2100 रुपए। और उसमें दो लोगों की जो एक ये भी डिमांड आई थी कस्टमर की तरफ से ही, हमने गुड़गांव में इसको इम्प्लीमेंट किया, पहले हमारा हमने स्टार्ट 3500 पर मंथ से किया था, जिसमें 4 लोगों की फैमिलीज के लिए सब्सक्रिप्शन हो। 200 रुपए में एक कपल जो रहता है, एक नॉर्मल कपल या छोटे बच्चे के साथ जो रहता है, उनकी रिक्वायरमेंट होती है ऑलमोस्ट आधा 1 किलो के आसपास डेली प्रोडक्ट्स के, तो हम हर चौथे दिन उनको एक 5 किलो की बकेट का 2000 रुपए में अरेंज करा देते हैं, तो 7 deliveries पर इन अ मंथ, और ऑलमोस्ट 30 to 35 केजीज ऑफ प्रोडक्ट इन 2000 रुपीस। ओके, सो अनदर क्वेश्चन इज, हाउ व्हाट इज योर स्केलेबिलिटी प्लान? स्केलेबिलिटी प्लान हमने हमारी डिमांड को और हमारे लोगों के इसकी तरफ अट्रैक्शन को, क्योंकि अभी सबसे बड़ी बात है कि लॉकडाउन के अंदर ही हमारा कम से कम, ज्यादा नहीं तो हमारे पास 300 to 350 इंक्वायरीज आ गई कि हम इसको ज्वाइन करना कम्युनिटी फार्मिंग को, वी वांट टू इवन परमानेंट मेंबर फॉर दिस एंड ऑल, सो दैट कि हमें किसी भी तरीके के फैमिलीज को हमारा प्रोडक्ट अच्छे मिले। हमारा स्केलेबिलिटी प्लान के हमने ऑलरेडी इस पे काम शुरू कर दिया है, तभी जैसे मैंने बताया, जैसे ये 2 acre फार्म है, हमने ऑलमोस्ट हमने कवर आज करंटली हम 30 acre टोटल वेजिटेबल फार्मिंग को हमारे कोलैबोरेशन में है, हम एक्वायर कर चुके हैं, और उसमें
फर्स्ट पहली हार्वेस्टिंग भी तो पूरे 30 एकड़ में पिछले 20 दिन से हो गई है। पहली हार्वेस्टिंग होने के बाद में प्रोडक्ट सप्लाई होके सब कुछ सारी चीजें वो मैनेजेबल है। अब हमारा नेक्स्ट स्टेज इसको स्केल पे लेके जाने का है कि हमने अपनी टीम को सबसे पहले हम अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म को इम्प्रूव करेंगे या डेवलप करेंगे आप कह सकते हैं, क्योंकि अभी सारा हमारा ऑफलाइन है। तो हम एक कोलैबोरेशन में आईटी कंपनी है, कोलैबोरेशन में इसके हमारी बातचीत चल रही है, हम इसको डेवलप करवाएंगे, क्योंकि हमारा ये डिजिटली ये एक बहुत ही यूनिक प्लेटफॉर्म बनने वाला है। हमारे जो मॉड्यूल्स हैं वो बहुत ही डिफरेंट और बहुत ही अट्रैक्टिव है, जिसमें कहीं पे भी बैठ के कंज्यूमर अपने पूरे फार्म की जानकारी रख सकता है और कोई भी फार्मर उस पे अपनी डिटेल्स के हिसाब से अपने आप को एंगेज कर सकता है, और कोई भी अगर बायर है, चाहे वो इंस्टीट्यूशनल बायर हो या फिर कोई प्रोडक्ट को लेना चाहता हो, तो उसको वो ये जानकारी ले सकता है उस प्लेटफॉर्म के ऊपर कि कहाँ पे प्रोडक्ट सोइंग हुई है, कहाँ पे कितना हार्वेस्ट होने के और फ्यूचर में जो उसकी डिमांड के हिसाब से अवेलेबिलिटी कहाँ होगी, जिसमें हमारी ट्रेडिंग जो प्रोसेस है वो बहुत ही ज्यादा जाएगा। Any other questions? Participants, you can unmute yourself and raise your questions. Hello. Haan ji. Just go ahead with your question. Good morning, sir. Haan ji. Good morning. Sir, mera question ye hai ki jab aap Pranam Kisan startup start kiya, tab kya problems thi aur aapki aage chal ke kya strategy rahi? जब प्रणाम किसान शुरू किया था तो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम तो फार्मर के साथ फार्मर को ये समझाने की थी कि वो उसको अपना, क्योंकि हमने फार्मिंग बिहेवियर को जब ध्यान में रखते हुए स्टडी किया तो समझ में आया कि फार्मर को नई टेक्नोलॉजी और नई अडॉप्ट करने में बड़ा इशू आता है, और वो इशू का भी प्रॉब्लम वो भी बहुत जेन्युइन इशू था। क्योंकि था क्या, जब हमने स्टार्ट किया और हम फील्ड में गए तो फार्मिंग कम्युनिटी के लिए, फार्मर्स के लिए सबसे बड़ा इशू था कि जो भी इनपुट कंपनीज होती हैं, सीड कंपनीज, फर्टिलाइजर कंपनीज होती हैं, आपको पता होगा कि वो अब हर एरिया में अपने मार्केटिंग कैंपेन चलाती है, उनके जो एजेंट्स होते हैं उनका फोकस इस पे नहीं था कि फार्मर को यील्ड क्या आएगी या उसको बेनिफिट क्या होगा, उनका फोकस होता था अपना प्रोडक्ट सेल करने में। तो मोस्टली अपने प्रोडक्ट को, अलग अलग बीजों को, खाद को, फर्टिलाइजर्स को पुश करने के लिए अलग अलग जो एजेंट्स हैं उन्होंने फार्मर को बहुत मिसलीड किया हुआ था, और पिछले कई सालों से ये हो रहा था, दशकों से, तो उससे फार्मर बड़ा डरा हुआ था। सॉरी, तो उससे जब हम फील्ड में गए तो उनको भी लगा कि कोई कंपनी आई है, नई कंपनी आई है, वो भी हमें कोई मिसलीड करने के लिए चीज को बताएगी, क्योंकि आप अपने आस पड़ोस में जानकार हो, उनके सामने अगर कोई चीज का करते हो तो वो शर्म से, बिना शर्म के आपकी जानकारी के लिहाज करते हुए भी सुन लेता है। इसीलिए हमने सबसे पहले जो अपना कैंपेन शुरू किया वो हमने बिल्कुल ही अपने एरिया से हटके, हमने उत्तराखंड और हैदराबाद में जाके किया, नए एरिया में शुरू किया, कि फिर आसाम में गए कि वहां से, क्योंकि कोई हमें जानता नहीं तो वो उनका रिएक्शन क्या रहता है, उस रिएक्शन के हिसाब से जब हमने फार्मर की प्रॉब्लम्स को जाना कि उनको कितना मिसलीड किया जाता है, उनको उसके साथ असल में एक जो कम्युनिकेशन है वो फेयर नहीं है, प्रॉब्लम ये है कि जो कोलैबोरेशन है वो फेयर नहीं है। हालांकि सभी कंपनीज को, कोई भी एग्री सप्लाई चेन है, उनको भी फार्मर के साथ में एक बहुत ही फेयर रिलेशन रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर फार्मर ने ग्रो नहीं किया तो वो बेचेंगे क्या। मगर ये एक एक कहते हैं ना कि आंख बंद करके एक फॉलोइंग चलती आ रही है, जैसे शिप हर्ड होता है, उसमें एक भेड़ दूसरे भेड़ को देखते हुए चलती आ रही है, तो ये इतने सालों से यही चलता आ रहा है। हमने इस प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करते हुए हमने सबसे पहले फार्मर्स के साथ में, उनको साथ में, उनके साथ पार्टनरशिप में काम करना शुरू किया कि हम आपसे कुछ, हम आपको सपोर्ट करेंगे फार्मिंग के लिए, अगर हम आपको प्रॉफिट दें तो आप हमें हमारा हिस्सा आप देना, आप हमारे मालिक हो, हम आपको किसी भी चीज के अंदर यहाँ पे कोई खैरात बांटने नहीं आए हैं। जब कुछ फार्मर्स को हमने मार्केट से कनेक्ट किया, उनको अच्छे बीजों की, खाद की जानकारी भी दी, सिर्फ जानकारी दी, तो उससे फार्मर्स का फेथ बिल्ट हुआ कि नहीं, ये हमें जो जानकारी दे रहे हैं उस जानकारी के लिए हमें कोई ठगने नहीं आए हैं, ये हमें एक अच्छी इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं ताकि हमारे ग्रो करो, अगर हम ग्रो किए तो ऑब्वियसली इनका भी कमर्शियल बेनिफिट, ये भी अपना देखते हैं कि अगर हमने अच्छा प्रोडक्ट ग्रो किया तो इनको अच्छा सेल्स करेंगे तो उसमें इनको मार्जिन भी मिलेगा। हमने अपना मार्जिन जो भी सेल्स का था वो फार्मर के साथ शेयर किया। जिस दिन हमने प्रॉफिट शेयर किया उस दिन हमने ये समझ लो कि फार्मर के दिल में जगह बना ली, उनके हर विश्वास तरीके से हमने उनके साथ हो गए और उन्होंने हम पे भरोसा जताया, हमने उनको साथ लेके हम आगे बढ़े, हम उनके लिए इन्फॉर्मेशन लेके आए, सॉरी, उन्होंने हमारे लिए ग्रो किया
और हम आज प्रणाम किसान एक अच्छा कम्युनिटी फार्म एक नया मॉडल तक लेके आ गया, जिसमें वो फार्मर्स का भरोसा ही है कि हम उनकी लैंड के ऊपर भी एक एक ऐसे मॉडल डेवलप करने के लिए हम लोगों को इनवाइट करने की कैपेसिटी में आ गए हैं। एनी अदर क्वेश्चंस? हेलो, गो अहेड विद योर क्वेश्चन। या मिस्टर परीक्षित, मुझे ये बताइए कि जैसे मान लो इट्स वेरी डिफिकल्ट नाउ इट इज टू कल्टीवेट द वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स विदाउट केमिकल्स, व्हाट आई अंडरस्टैंड एंड विद है ना, हाउ डू यू मैनेज इन दैट वे? यू से यू आर प्रोवाइडिंग द फूड स्टफ एंड वेजिटेबल्स विदाउट केमिकल्स, यस, हाउ डू यू मैनेज देन? सर एक्चुअली एक्चुअली आई एम नॉट, मैं आपसे एग्री हूँ मगर पूरा एग्री नहीं हूँ। पूरा एग्री इसलिए नहीं हूँ कि जो लाइन आपने बोली कि बहुत ही ज्यादा मुश्किल है बिना केमिकल्स के वेजिटेबल को ग्रो करना, नहीं, थोड़ा सा इनिशियल लेवल के ऊपर इंसान को लगता है, क्योंकि ये एक मिथ है कि बिना केमिकल्स के वेजिटेबल ग्रो करना पॉसिबल नहीं होगा, या फिर नहीं कैसे ग्रो करेंगे, उसमें लॉस हो जाएगा, नहीं होगा, क्योंकि हमारा जो फोकस होता है सोयल, सबसे पहले आपने मेरे मॉड्यूल में देखा होगा सोयल टू सेल, तो हमारा जो सोयल हम सबसे पहले एनरिच जो करते हैं वो सोयल की क्वालिटी को करते हैं, हम इतना उसको एनरिच करते हैं, उसके अंदर इतनी फर्टिलिटी, और फर्टिलिटी भी काउ डंग सारे के सारे ऑर्गेनिक मैटर जो होता है उसमें ऑर्गेनिक मैटर को पुश करते हैं, बढ़ाते हैं। आज मेरे आज हमारे सोयल के अंदर अगर खूब सारे केंचुए यू कैन से वर्मी कंपोस्ट वर्मी वर्मीज हैं, और अच्छे खास हमने अगर सोयल को फर्टिलिटी दी है तो उसमें 50-70% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है कि वो प्लांट जो है वो हेल्दी ग्रो करेगा और उसमें प्रॉब्लम्स कम आएंगे। उसके अलावा अगर कुछ पेस्ट का या कुछ इश्यू ऐसा आता भी है इस फार्मिंग में, तो नेचुरली हमारे पास इतने फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स अवेलेबल हैं। फॉर एग्जांपल आपको कहता हूँ नीम, फॉर एग्जांपल नीम के साथ साथ आपको बताऊं अदरक, लहसुन, मिर्च, ये चीजें इतनी इफेक्टिव तरीके से यूज। इसके अलावा हमारे पास आक, धतूरा, खेतों में इतनी एक्स्ट्रा चीजें अवेलेबल है एज ए पेस्ट कंट्रोल कि जब हम वो उनके ऊपर करते हैं तो हमारा मोस्टली, क्योंकि हमने फर्टिलिटी इतनी हाई रखी हुई है, हमने पौधे को स्ट्रेंथन, हम प्लांट की रूट के ऊपर काम करते हैं, हम उसके रूट को इतना स्ट्रेंथन करते हैं, यू कैन से इम्यूनिटी के ऊपर बढ़ाओ, जैसे इम्यूनिटी बढ़ा, अगर जिसकी इम्यूनिटी हाई है तो ऑब्वियसली जैसे उसके ऊपर COVID-19 का इशू असर नहीं है, तो अगर कोरोना नहीं हो पा रहा है उसको, तो उसी वे में हम उन प्लांट्स को इतनी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करते हैं कि अगर छोटा मोटा कोई पेस्ट अटैक कर भी देता है तो वो उसको झेल जाता है प्लांट, और उस पर बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, और जो भी आते हैं उनके ऊपर जब हम अपनी नेचुरल तरीके से ग्रो करेंगे पेस्टिसाइड्स और फर्टिलाइजर का स्प्रे करते हैं या उनके ऊपर जब डालते हैं, तब किसी भी तरीके से ना हमारा बहुत ज्यादा लॉस होता है, और कुछ कीड़े अगर थोड़ा बहुत प्लांट खाते हैं तो उससे प्लांट में कोई फर्क नहीं, उसकी प्रोडक्शन में फर्क नहीं पड़ता है, तो ये एक तरीके से मिथ है, 2-5% कम ज्यादा होता है तो उससे फर्क नहीं है, मगर जो अगर आप क्वालिटी की बात करो तो इतनी हाई क्वालिटी का प्रोडक्ट अगर आपके लिए अवेलेबल है तो वो तो कंपेरिजन हम कर ही नहीं सकते हैं। जी हेलो सर। हाँ जी सर, ये परसेंटेज आप कितना रखते हैं रेवेन्यू का जो आप फार्मर्स को देते हैं, और उससे कंपनी का आपका कितना परसेंट लेते हैं? इसमें हमारा जो आपस का जो शेयर रेशियो है वो रहता है, हमने जैसे आपको बताया कि हमने फार्मलैंड को इंडिविजुअल रखा हुआ है, तो फार्मलैंड, फार्मर और कंपनी प्लेटफॉर्म, इन तीन एंटिटी इसमें इन्वॉल्व है। फार्मलैंड 20% पे रहता है, 40% पे फार्मर और 40% पे प्लेटफॉर्म, ये मिलके इसी रेशो के हिसाब से काम करते हैं, ये प्रॉफिट शेयरिंग के बेस के ऊपर सारा का सारा मॉडल रन करता है, जिसमें हम फार्म की भी रेवेन्यू अश्योर हो जाता है, फार्मर का भी और कंपनी का भी, और हमारा जो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन है जो हम अपना लेके चलते हैं वो ऑलमोस्ट मार्केट में प्राइस और अपने प्रोडक्ट के हिसाब से 50% पे लेके चलते हैं। और सर आप फार्मर्स के साथ कोई एग्रीमेंट साइन करवाते हैं यील्ड जो आए वो हाँ। वो आपको देने की बजाय किसी और को दे दे, ऐसा कुछ नहीं? इसमें मैं बताता हूँ, फार्मर के साथ में वो यील्ड आए किसी और को देने की बात ही नहीं, क्योंकि जो यील्ड वो लगा रहा है, जिस यील्ड की हम बात करें जो फार्म पे करेगा, हम उसके साथ उस लैंड का हमारा लॉक इन पीरियड रहता है कि हम किसी भी लैंड में हम
ऑलमोस्ट 10 साल तक के लिए हम उस लैंड को डेवलप भी करेंगे और उसके साथ मिलकर काम करेंगे, वो उतने टाइम तक उसमें कुछ और हमारी गाइडलाइन के अलावा कुछ भी चीज उसमें कोई यूज नहीं करेगा। तो फार्म लैंड हमने एक्वायर करने का मतलब है कि फार्म लैंड सिक्योर हो गया। अब फार्मर की वो फार्म लैंड से फिक्स रेवेन्यू फार्मर को हमने अश्योर कर दिया कि आपको इस लैंड से इतना रेवेन्यू कंपनी देगी। फॉर एग्जाम्पल आपको बताया कि मैंने पर एकड़ 10,000 रुपए डिसाइड कर दिया कि एनुअली आपको 10,000 रुपए मिनिमम मिलेगा या 20,000 रुपए या 50,000 जो भी, फॉर एग्जाम्पल आपको बता रहा हूँ। तो उतना जैसे कि आपको पता है कि हर एरिया में लीज प्राइस होता है फार्म लैंड का, जिसपे लोग जो लीज पे देते हैं या बाटे पे देते हैं जिसको बोलते हैं, तो हम उस लीज प्राइस को एक एरिया के हिसाब से एनालिसिस के अंदर उसको भी एक पॉइंट रखा जाता है कि इस एरिया में मिनिमम लीज प्राइस क्या है, मैक्सिमम क्या है लैंड की कैपेसिटी के हिसाब से, उसकी फर्टिलिटी के हिसाब से। तो जो उस एरिया में मिनिमम होता है उसमें भी हमारा मिनिमम जो रेवेन्यू है वो उस लीज प्राइस का कम से कम 5% एक्स्ट्रा होना चाहिए, ये हम अश्योर रखते हैं हमारे एनालिसिस के टाइम पे, हमारी कैलकुलेशन में ये हमारा बहुत ही मेन पॉइंट रहता है और उस हिसाब से उस फार्म लैंड को सिक्योर करते हैं। और फिर फार्मर को जब वो अगर हमारे साथ पार्टनरशिप में आना चाहता है कि मैं सिर्फ फार्मिंग करूंगा, आई एम नॉट कमिंग एज ए एम्प्लॉय, तो ये ऑप्शन उसके पास अवेलेबल है। या तो वो हमारे पास एम्प्लॉयमेंट के लिए आए, एम्प्लॉय के हिसाब से आए, तो उसको उसी फार्म लैंड पे जॉब भी करनी है और उसी फार्म लैंड को डेवलप करना है, मगर उसमें उसका कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है क्योंकि उसको सीड से लेकर सारी फैसिलिटी कंपनी प्रोवाइड करवा रही है। तो उसकी फार्म लैंड सिक्योर है, उसका फिक्स रेवेन्यू उसको पहले अश्योर हो गया, उसको खुद को अश्योरिटी मिल गई है रेवेन्यू की प्राइस की, वो उस पर अगर पार्टनर के हिसाब से काम करता है फार्मिंग के हिसाब से, तो ऑब्वियसली जो भी रेवेन्यू हमारा जाएगा, जो भी हमारा रेवेन्यू होगा उसमें 40% का पार्टनर वो रहेगा। तो इससे वो अपने ही लैंड में काम करते हुए डबल प्रॉफिट से की जगह ट्रिपल प्रॉफिट भी ले सकता है। जी ठीक है, थैंक यू सर। Any more questions? Okay. Thank you very much, Parikshit. Your presentation provided us with deep insights. Many thanks for sharing your invaluable experience in agriculture. Participants got benefited from your talk. Your startup, Pranam Kisan, has introduced the farm-led model and helps farmers to engage 365 days with 100% income surety as well as 100% assured supply. On the other hand, the consumers also get the 100% supply of vegetables at right time and place, and those vegetables are also farm fresh. So thank you very much. Thanks once again for sparing your valuable time with us. Thank you. Thank you, sir. Thank you so much.